क्या आपने कभी सोचा है कि आप 35 साल से छोटे होकर 25 साल के हो सकते हो? ये अब हो सकता है और ऐसा हुआ भी है। ऐसा कोई दवाई से नहीं हुआ। हमारे बूढ़ा होने का रीज़न है हमारे बॉडी के सेल का डेड होना। लेकिन क्या हो अगर सेल डेड हो ही नहीं बल्कि बनता रहे? फिर तो हमारा एज रुक जाएगा, बढ़ेगा ही नहीं। इसका मतलब हम जितने एज के होंगे उतने के ही बने रहेंगे या फिर और भी यंग हो जाएंगे। अमेरिका के एक जोसेफ डिटूरी नाम के नेवी ऑफिसर ने 3 महीने में ये कारनामा करके दिखाया है। ऐसा क्या किया है ऑफिसर ने जिससे उसकी एज 10 साल घट गई? क्या हम भी ऐसा कर पाएंगे?